It is the world famous. It is the world famous wrestler. The pro cum shot is here. भाई रिंग के बाहर निकल के चाटा मारूंगा। ये देखिए एडवर्टाइजमेंट ऑन नेक्स्ट लेवल। ओह दिखाई तो कुछ दे नहीं रहा। ये क्या है? ये देखिए ना, एक और गाड़ी आई, एक और गाड़ी पीछे से। हाँ डेशिया ये वो। अच्छा सुशी मर गया। अरे सर ओह ऋतिक रोशन की आवाज में बोल, नाम बोल दे। हेलो व्हाट्स अप ब्रो। क्या हो गया कि मुझे समझ में नहीं आती है वो क्या है। माँ अरे भाई भाई माम। भाई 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 मैं आ रहा हूँ माँ, मैं आ रहा हूँ। ये शक्ति हो गया इसका ये नहीं मैं आ रहा नहीं हूँ, दूर चल दूर। मैं आ रहा हूँ। और दूर बहुत एक और बंदे सामने। दो और भाई यही ओ रुक फक गया। फक फक। ओए रुक जा यहीं रहे डैडी यहीं रहे। अरे मारो भाई उसे। अरे भाई कोई नहीं आएगा डैडी के लिए बहन चोद। पीछे बंदे हैं वहां पर। डैडी पहुंच गए तो जन्नत। मैं पहुंच गया भाई कॉन 92 से यार। डैडी मर गया बहन चोद। घर में जल्दी घर में आ। रुक यहाँ पर बंदा है। अजय एक और बंदा। मार दिया। मारने वाले अजय एक और बंदा है। आओ जल्दी आओ भाई जल्दी आ जाओ, कोई आ जाओ बहन चोद। भक्के आइयो हेड की लौड़ी। फुटस्टेप्स। एक और बंदा है। नहीं इसका ही फुटस्टेप नहीं बंदा है स्मोक कर दिया। पॉइंट नहीं है उसका। बस। आ गया। भाई सीधे जन्नत पहुंच गया करीब। तबीयत खराब है इसलिए शांत था। बंदा मारता ना मैंने। और दो लौंडे मैं भाग रहा हूँ बहन चोद। गाड़ी आ रही है। नहीं भैया हील कर ले ऊपर जाके। भाई यो रोहित ने सब्सक्रिप्शन लेट्स गो। ऊपर लग गया यार, ऊपर लग गया। और बंदे आ रहे गरीब इसके पास बंदे क्या आ रहे। है भाई आ जाओ मेरे पास, गरीब हो जाएगा। अरे बहन की लोड़ी। मार बहन चोद को। आजा। बच गया भाई, रिलोड में बच ओ पलपेंदे को लाया था। ओ भैया कैसे भाई, गरीब तो बचा रहा है हमको। अरे दोबारा दो। गरीब द सेवियर। तूने क्या चला, कोई गाना वाना चलाया क्या ऐसा? सालू बेकी एनिमीज हेड यूज करो हैशटैग उठाओ। सामान है ना, सामान है तो तेरे पास। अरे भाई कैसे बहन चोद, 2 मिनट चैन नहीं है। अंदर जाके खड़े होके हील कर। चल यहाँ दे थोड़ा साइड हां। भाई हीलिंग। देख लियो ग्रेनेड है। अब रुक जा, मेरे को चैट मत दिखा बहन की लोड़ी। अरे तुम काहे बता रहे हो, उस दिन हमने भी गलती की थी भैया। वो एक बंदा आ रहा है। देख ग्रेनेड ना मार दे के पीछे हो गया। बस। ओ बंदे आ। वो पुश कर रहा है। शिट बच गए भाई। निकल गरीब, यहाँ से निकल। हील कर। बंदा आ गया। नहीं यहाँ मत रहे। अब भाई हर जगह फुट से। वो रहा अजय बंदा। अरे गायब बैठ का लोड़ा। भाई गरीब आ गया बंदा। अंदर आ गया। अरे भाई पूरा खानदान आ गया। भाई ये एकदम से गायब हो गया बंदा। भाई सब बढ़िया खेल लेंगे, बस ये बताओ अजय कब बढ़िया खेलेगा। अबे चल, आधे टाइम मैंने कैरी किया है। चुप रहे बहन चोद, फालतू की बात कर रहा है। हट साले। आता जाता है नहीं, बस आ जाता है बहन चोद मुंह उठा के। भाई हम खेलते देखो कितनी गंदी डीपी है बहन चोद। कोई शादी नहीं करेगा तेरे से, ये टिंडर प्रोफाइल है तेरी। नहीं ये टिंडर प्रोफाइल है तेरी, कोई नहीं पटेगी तेरे से। हट बहन चोद। तू लव मैरिज छोड़, तेरी अरेंज मैरिज भी नहीं होगी। भाई तो अरेंज मैरिज कर कौन रहा है? हाँ बहन, क्योंकि लव मैरिज का ऑप्शन नहीं है तेरे पास। तू कुछ नहीं कर सकता भाई। तेरे को कोई नहीं, जन्नत मिलेगा। एक बकरी का नाम है जन्नत, उससे शादी करेगा ये। आई लव यू शिखा, मेरे तरफ से एक बार बोल दे। अनमोल शिखा, अनमोल तुमसे प्रेम करता है बहुत ज्यादा। अनमोल प्रीतम। अजय हाँ मर गए। हाँ क्या कर रहा है ब्रो? हाउ आर यू? कुछ नहीं, आई वॉज सेक्सटिंग। फोटो तो भेज। अबे ये क्या बात हुई? फोटो तो भेज। देखिए मैडम को। अरे मैडम नहीं है वो, एक्चुअली मेरी बेटी है। लौंडा है भाई। सर लौंडा भी नहीं है, एक्चुअली वो एक बकरी है जिसका नाम है जन्नत। तेरे रिश्ते की बात कर रहा हूँ। बकरी सिलेक्शन कर रहा है। अबे तेरे लिए कर रहा हूँ। तेरी फेक प्रोफाइल बनाई है टिंडर पे। हटा दो।
उसको तू पसंद है। ये भाई कट काय टेंशन नहीं आ रहे हो भाई अजय इंट्रो दे भाई। तो गाइस आप सबका वापस स्वागत है एक नई लाइव स्ट्रीम में। आप देख रहे हैं एक बहुत ही बेहतरीन लाइव स्ट्रीम में, वो है हरनित की, द कम शॉट हरनित। जी हाँ, द इनफेमस कम शॉट खत्री, जो जिसके सामने जो भी बंदा आता है उस पे ये मुठ मार के चला जाता है। ऐसा ही है ये। जी हाँ, क्या है जो भाई इज्जत डुबा दी। हाय हेलो एवरीबॉडी। अब हाय एवरीबॉडी हो रही है Hello everybody. अब हो रही है हाय एवरीबॉडी, हाय हेलो हेलो, माय नेम इज हरनित, एक एक गन लेके साथ में आई लिव इन कनाडा, आई नीड ग्रीन कार्ड, प्लीज हेल्प। अरे मिल गया भोसड़ी के। है मिल गया तो क्या बहनचोद चौड़ेगा उस बात पे? मिल गया तो मिल गया, हम क्या करें बहनचोद? तो तू बोला तो मैं बोलूंगा नहीं कि मिल गया बहनचोद। क्यों मिल गया भाई? चल ठीक है, अब एक काम कर, मिल गया है ना, एक बंदी बुला, ठीक है, उसको बोल मेरे से शादी कर लेगी ताकि मेरे को भी ग्रीन कार्ड मिल जाए। अरे मेरे पास ऑलरेडी है बंदी अरे ग्रीन कार्ड भोसड़ी के है। अरे भाई ये टट्टा है भाई, भाई, टट्टे वाली, make me want टट्टे to टट्टे वाली ये all of बता everybody। हरनित, इसमें टट्टे वाली क्या बात है ये बता? अरे भोसड़ी के तू बोल रहा है ग्रीन, तू बोल रहा है लड़की हो के मेरे पास ग्रीन कार्ड है, शादी कर ले। अबे नहीं, मैंने बोला कि मैं कह रहा हूँ तू एक बंदी अरेंज कर जो मेरे साथ शादी करे ताकि मुझे ग्रीन कार्ड मिल जाए। ओ हाँ। तेरे लिए, भाई के लिए, भाई के लिए तो गाड़ी आ गई। अभी ढूंढते हैं। अभी ढूंढते नहीं, अभी दे मुझे, जैसे तू कट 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 कीबोर्ड पे हाथ चलाता है देखो ना, भैया करके एक जल्दी से गाड़ी आ ढूंढ गई। के बता। राम राम एवरीबॉडी। और सुन, कुछ कर रहे हैं मेरे को। उसकी दाढ़ी हो सकती है, कोई दिक्कत नहीं है। हरनित सुन ले, उसकी दाढ़ी हो सकती है, कोई दिक्कत नहीं है, मत जाएगा अभी ठीक है, लेकिन बस उस मर्दाना आवाज नहीं होनी चाहिए, बाकी सब चलता है। वाले घर पे। स्क्वाड बनाई थी यारों ने, मां चितवाली सगरों ने। अभी भी यार कितनी पेशेंस है इस भोसड़ी के पे, कितनी पेशेंस, कितनी पेशेंस। भाई तू खेलने आया, क्या करने आया भाई? तू पॉलिटिक्स कर रहा है क्या? इलेक्शन लड़ रहा है तू? क्या कर रहा है बहनचोद? गेम खेल रहा है? बाहर निकल, मार बहनचोद। क्या हो रहा है ये? व्हाट इज हैपनिंग हियर? कोई प्लीज हमें बताओ ये क्या चल रहा है? साले ऐसे कैसे कैंप कर सकता है? कोई घर बना लिया बहनचोद, हर जगह वही हो रहा है, वही बैठा है, कुछ नहीं कर रहा, वेट कर रहा, कोई आएगा तो मार दूंगा, नहीं आएगा तो मैं बैठा हूं चुपके से, धीरे धीरे हल्का हल्का मैं ना पुचुक पुचुक बुलेट्स मारता रहूंगा, और अगर नहीं लगेगी तो मैं वेट करूंगा जब तक बंदा इरिटेट करके मेरे पास नहीं आएगा, फिर मैं उसकी बहनचोद गांड मार लूंगा। ये है मेरी स्ट्रेटजी। मैं बनूंगा बहनचोद, मैं प्राइम मिनिस्टर बनूंगा देश का। मार साले को, कोई मार साले को, मार, खत्म कर दे। सेक्सी बॉय सुसाइड, इसको भी मार। अभी एक खबर आई थी कि जापान में ना एक दोस्त ने अपने दोस्त को 6x नहीं दिया, उसने उसका मर्डर कर दिया। अब मुझे लगता है हाँ, बहुत सही किया, ऐसा ही होना चाहिए। सही में तो हॉट स्ट्रीमर ऐसे वीडियो है, हरनित की स्ट्रीमर ऐसे पॉनअप पे वीडियो है, हॉट स्ट्रीमर मास्टरबेट्स इन फेक टैक्सी बिकॉज ही डजंट हैव एनी पैसेंजर्स। अरे नहीं भाई, वो क्या बोलते हैं, ब्लर करना पड़ता है फेस। अच्छा तू तो किसका छुपा? अच्छा तू बकरी का फेस ब्लर करता है? अरे अपना कर दे। भाई पारा सबको हाय बोल रहा है। जन्नत का फेस ब्लर कर देता है तू, है? ऐसे ना मेल आ रहा है हरनित के पास पीटा वालों का, बहनचोद तुम ये क्या कर रहे हो? ये अननेचुरल है, मत करो ये। ऐसे भी प्रॉपर फॉर्मर मेल नहीं, बिल्कुल यही आ रहा है, बहनचोद ये तुम क्या कर रहे हो? ऐसे मत करो, ये अननेचुरल है। पट्टा भी नहीं मिला भैया। शॉटगन मिली है हमें, शॉटगन। शॉट देखो ज्यादा टाइम नहीं होगा दोस्त। हां भैया गरीब अब मुंह में लड़ ले। ये नहीं, अब क्यों नहीं किया? ये अब यही है, नॉट यही है। भाई हरने देख, मेरा मन कर रहा है तेरे पे आने का, लेकिन इस बार मैं तेरे को बख्श दूंगा। भाई आ जा भाई, आज तो तू भाई, आज भाई का खुश है भाई। अच्छा हरनित के ऊपर जाने का मन कर रहा है। हाँ, वाह ऊपर भाई, नहीं जाने का मन कर रहा है भाई। आ जा, यार देख आ जा। हरनित, मैं कभी भी जन्नत की जगह नहीं भर सकता, सॉरी, जन्नत की जगह मैं कभी नहीं भर मैं सकता तुमको हूँ। दिखाऊंगा ना भाई मेरे को नहीं देखनी, बहनचोद यू सिक फक, ये चीजें नहीं देखनी मेरे को। कह रहा यू सिक फक। और फिर जब ये खुद करते ना यही चीजें लौंडे, तो फिर बोलते हैं आई एम माचो मैन। भाई मैंने कभी नहीं बोला ऐसे कि मैं माचो मैन हूं, और दूसरी बात मैंने ये चीज देखी नहीं कभी, किया ही नहीं। तू ही मेरे को लिंक भेजता रहता, भाई ये देख ये ट्विटर पे शेयर कर दियो। अब बहनचोद बता, हद है, पॉन वीडियो शेयर करवाता अपनी ट्विटर पे। अरे तो अपनी वीडियो प्रमोट ना करूं?
तो भाई ये क्या बात हुई? मैं थोड़ी ना शेयर करूंगा ट्विटर पे तेरी पॉर्न वीडियोस। क्यों अभी भाई, क्यों का क्या मेरे पास है, मेरे पास। तो क्या मतलब है? तू चाहता क्या मैं क्या मियां खलीफा वालों को टैग करके तो पोस्ट कर दूं फोटो? देख लो नया टैलेंट। यस भाई हरनीत That का higher for चाय dollar. गरम का क्या सीन है? हरनीत का चाय गरम का क्या चाय सीन? गरम मैं नहीं बोलता बहनचोद। तो चलिए गाइस, अभी के लिए इतना ही। हम फिर से आएंगे एक और नई लाइव स्ट्रीम में पबजी मोबाइल में। मेरे को और मेरी तबीयत खराब हो रही है, मैं चला सोने। बाय बाय बाय। हाय देश। हर दिन के बाद check किया।